सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। थैंक यू। तो फ्रेंड्स बेसिकली हम अब लेके हैं पांडियन कंपनी का 3 इंच डिस्प्ले शेल है माजदा के नाम से, और इसको ओपन करते हैं। यह हमें 170 रुपीज़ का पड़ा है। सो ऐसा कुछ लगता है ये शेल। ये 3 इंच डिस्प्ले शेल है पांडियन का। इसको भी चला के देखते हैं कैसा है हमारा पांडियन का माजदा के नाम से शेल। ये देखिए आप माजदा। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को हमारी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। थैंक यू।